हेलो व्यूअर्स, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल इंग्लिश बाय अख्तर सर। आज बहुत ही कुछ स्पेशल होने वाला है, तो बिल्कुल तैयार रहें। ख़ास करके ये वीडियो चिल्ड्रन के लिए है। वैसे तो सभी के लिए है क्योंकि इंग्लिश कोई भी सीख सकता है, लेकिन क्योंकि इस वीडियो में आपकी मुलाकात एक बच्चे से होगी और बच्चा आपको बताएगा इंग्लिश के अल्फ़ाबेट का साउंड, यानी जो इंग्लिश के अल्फ़ाबेट हैं उनका साउंड कैसे निकलता है, किस तरीके से हम ABCD राइट वे में बोलते हैं। तो देखिए, वीडियो में आखिर तक बने रहिए और इंग्लिश के अल्फ़ाबेट का बिल्कुल करेक्ट साउंड सीखिए, उन्हें कैसे राइट वे में प्रोनाउंस करना होता है। तो ये रहे। तो हेलो व्यूअर्स, तो आज आइए इंग्लिश अल्फ़ाबेट के सही साउंड को सीखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ए, असल में कुछ लोग इसको कहते हैं ए, पर इसका सही साउंड है ए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। BCD EFGH। जैसे कि कुछ लोग एच को एच बोलते हैं, पर इसका सही साउंड है एच। चलिए आई, तो कुछ लोग असल में इसको कुछ लोग आई बोलते हैं, पर इसका तो सही साउंड आई है, आई। चलिए जे, जैसे आपने ए को बोला था ए, वैसे आप जे को बोलेंगे जे। अब खे, जैसे कि आप इसको कुछ लोग इसको के बोलते हैं, पर इसका सही साउंड है, इसकी सही साउंड है खे। LMNO। कुछ लोग इसको असल में कुछ लोग बहुत लोग जैसे कि ओ बोलते हैं, ओ जैसे ऑरेंज, तो ये गलत है। इसको जैसे कि आप बोले ऑरेंज, तो ऐसे आपको ओ। चलिए आगे। पी, कुछ लोग इसको कहते हैं पी, और इसका सही साउंड है पी। क्यू, असल में बहुत से लोग इसको कहते हैं क्यू, ऐसे क्यू से क्यूइन, तो ये गलत है। इसका क्यूइन ऐसे बोलते हैं ना। और आर, जैसे कि कुछ लोग इसको बोलते हैं आर, पर ये आर नहीं, इसका सही साउंड है ST। तो जैसे कि आप ये टी नहीं बोलेंगे कि जैसे कि टोमेटो, ये गलत वर्ड हो, तो आप इसको बोलेंगे टोमेटो। और चलिए आगे। UVWXYZ। ABCDEFGHIJKLMNOPQRSTUVW